खर्राटे लेना एक आम समस्या लगती है, लेकिन इससे न सिर्फ आप परेशान होते हैं, बल्कि आपके आसपास के लोग भी परेशान होते हैं। अगर इस पर ध्यान न दिया जाए, तो आगे चलकर इससे सेहत से जुड़ी बड़ी परेशानियां हो सकती हैं, जैसे कि सोते वक्त सांस लेने में दिक्कत। हमारी नजल ड्रॉप से खर्राटों में कमी आती है और आप सबको शांत और सुकून भरी नींद मिलती है, जिससे सबका स्वास्थ्य बेहतर होता है। राजीव भाई दीक्षित जी की प्रेरणा और पंचगव्य अनुसंधान केंद्र के सहयोग से उत्तराखंड की पहाड़ी बद्री गाय के गव्यों से निर्मित नेजल ड्रॉप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आप 9818254525 पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पंचगव्य अपनाएं और एक स्वस्थ और सुखी जीवन सुनिश्चित करें। जय श्री राम, जय गौ माता।